गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको 4440 एम्पलीफायर रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा 4440 का एम्पलीफायर है। इसमें हमारा डबल आईसी लगा हुआ है। ये देखिए, इस जगह पर हमारा 2 आईसी है और ये देखिए इस जगह पर हमारा एक आईसी है 7805 का, जिसमें से हमारा 5 वोल्ट निकलता है हमारा यूएसबी किट के लिए। तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें हमारा क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देके देखते हैं कि हमारे यूएसबी किट में लाइट आ रहा है या नहीं। चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, ये हमारा एसी सप्लाई का इनपुट पॉइंट है। ये देखिए, इसमें डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, हमारे यूएसबी किट में लाइट आ गया है। तो चलिए इसे बॉक्स जोड़ के देखते हैं कि इसमें से हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए, ये दोनों पॉइंट हमारा बॉक्स का है। तो चलिए इसे जोड़ते हैं। ये देखिए, हमने बॉक्स को जोड़ लिया है। चलिए वॉल्यूम देके देखते हैं। ये देखिए, फुल वॉल्यूम करने के बाद भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। और ये देखिए, हमारा एसडी कार्ड चालू है। ये देखिए, चलिए दूसरा बॉक्स को जोड़ के देखते हैं। ये वाला पॉइंट है। ये देखिए, दोनों में हमारा दोनों आईसी से साउंड नहीं निकल रहा है। तो इसमें हमारा क्या प्रॉब्लम है, किसके चलते साउंड नहीं आ रहा है, तो इसे हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। आप बिना आईसी को खोले ही चेक कर सकते हैं, बहुत आसान तरीका है। तो चलिए हम आपको चेक करके दिखाते हैं। ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है, आपको एक स्क्रू ड्राइवर ले लेना है इस तरह का। और ये देखिए, इस जगह पर एक रजिस्टर लगा हुआ है। इसमें आपको टच करके देखना है, इसमें से अगर साउंड आ रहा है आपका बॉक्स में होने से ये जो आईसी है वो आपका सही है। अगर इसमें से साउंड नहीं आएगा होने से आपका आईसी ख़राब है। तो चलिए आपको टच करके दिखाते हैं। तो ये वाला पॉइंट हमारा इस आईसी का है। तो चलिए इस तरफ देखते हैं। ये देखिए, इस जगह पर हमारा साउंड आ रहा है, मतलब कि जो हमारी ये आईसी है ये बिल्कुल सही है। चलिए इस तरफ देखते हैं। ये देखिए, इसमें से भी आ रहा है। ये हमारा दोनों आईसी का है, अलग अलग का है। चलिए आगे तरफ देखते हैं। इस जगह पर ये देखिए, इस जगह पर भी आ रहा है। चलिए वॉल्यूम में देखते हैं। ये देखिए, वॉल्यूम में भी आ रहा है, फिर भी हमारा मतलब कि गाना बाजने पहले होने के बाद भी हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए दूसरा बॉक्स को जोड़ के देखते हैं। ये वाला पॉइंट है। ये देखिए, इसमें से भी हमारा साउंड आ रहा है, मतलब कि दोनों आईसी हमारा सही है। चलिए आगे तरफ देखते हैं। ये देखिए, यहाँ पर भी हमारा साउंड आ रहा है। इस जगह पर टच करने पर इसमें नहीं आएगा क्योंकि ये दूसरा आईसी का है। चलिए इस तरफ देखते हैं। ये देखिए, इस जगह पर भी आ रहा है और हमारा वॉल्यूम में भी आ रहा है, फिर भी इसमें हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो आप इसे बहुत आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको इसे रिपेयर करके दिखाते हैं। सबसे पहले इसका एसी करंट हटा देते हैं। चलिए इस स्क्रू को खोल लेते हैं पहले, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, इसका स्क्रू हमने खोल लिया है। ये देखिए, और ये देखिए, इसका सभी कनेक्शन बिल्कुल सही है। इसमें हमारा कोई भी वायर टूटा हुआ नहीं है। ये देखिए, और ये देखिए वॉल्यूम में भी कोई भी वायर टूटा हुआ नहीं है, फिर भी हमारा गाना नहीं बज रहा है। तो इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो चलिए हम आपको इसे रिपेयर करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, जो हमारा यूएसबी किट से जो हमारा 3 फेज निकला है, एक ग्राउंड है, 2 हमारा सिंगल का है। तो ये देखिए, ये वाला पॉइंट हमारा इसमें जुड़ा हुआ है। ये देखिए, स्विच में लगा हुआ है, ये वाला स्विच में। ये हमारा बिल्कुल सही है। ये देखिए,
तो ये वाला पॉइंट हमारा इस जगह पर जाता है, यहाँ पर हमारा 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है इस जगह पर, तो इसमें पहुँचता है। तो चलिए हम इसे चेक करते हैं। तो सबसे पहले इसे हम AC सप्लाई देते हैं और चेक करते हैं इस जगह पर। ये देखिए हमारा लाइट आ गया है। तो चलिए आपको इसमें से ही टच करके दिखाते हैं। ये वाला पॉइंट है, ये देखिए इस जगह पर हमारा साउंड नहीं आ रहा है। इस जगह पर देखते हैं, ये देखिए इस जगह पर हमारा साउंड आ रहा है। और ये देखिए इसके दूसरे पॉइंट पर हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए दूसरा IC का भी मतलब दूसरा बॉक्स को जोड़ के देखते हैं। चलिए इस जगह पर टच करके देखते हैं। ये वाला पॉइंट है, ये देखिए इसमें भी हमारा साउंड नहीं आ रहा है। ये वाला पॉइंट है इसका, इस जगह पर आ रहा है, इस जगह पर हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसे पलट के देखते हैं इसमें हमारा क्या सामान है, मतलब कि कौन सा चीज़ इसमें लगा हुआ है। तो सबसे पहले इसका AC करंट हटा देते हैं। तो ये देखिए ये वाला हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है और ये वाला कैपेसिटर है। तो चलिए इसे निकाल के देखते हैं। पहले इसे निकाल लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए ये दोनों कैपेसिटर हमने निकाल लिया है। ये देखिए इस जगह से हमारा कैपेसिटर फट गया है। ये देखिए ये हमारा 50 वोल्ट का है। ये देखिए दोनों ही कैपेसिटर हमारा इस तरह से ब्रेक हो गया है इसका। ये देखिए वह टंग टूट गया, मतलब अंदर से निकल गया है बाहर तरफ। तो इसमें हम दूसरा कैपेसिटर लगाएंगे। ये भी हमारा 50 वोल्ट का ही है। तो चलिए इसे इस जगह पर लगाते हैं, उसके बाद हम आपको चेक करके दिखाएंगे कि इसमें से हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। तो सबसे पहले इसे लगा लेते हैं। ये देखिए हमने कैपेसिटर को लगा लिया है। ये देखिए ये वाला एक कैपेसिटर था और ये वाला एक कैपेसिटर था। ये देखिए इस जगह पर लगा लिया है। तो चलिए इसे इस तरह से सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको इसमें AC सप्लाई दे के दिखाएंगे कि इसमें से हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। तो चलिए इसे स्क्रू को लगा लेते हैं पहले। चलिए इसे AC सप्लाई देते हैं और देखते हैं इसमें हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए बॉक्स का कनेक्शन पहले से ही किया हुआ है। चलिए वॉल्यूम को घटा देते हैं। चलिए इसे AC सप्लाई देके देखते हैं कि इसमें से हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए हमारे USB किट में लाइट आ गया है। चलिए वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए अभी हमारा साउंड आ रहा है। चलिए चिप्स को अंदर लगा के फिर से निकाल के लगा के देखते हैं। ये देखिए हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है और हमारा साउंड भी आ रहा है। तो चलिए दूसरा बॉक्स को जोड़ के देखते हैं उसमें से हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। चलिए वॉल्यूम देते हैं। ये देखिए इसमें से भी हमारा साउंड आ रहा है। इस तरह का प्रॉब्लम को आज बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। ये देखिए इस मेन प्रॉब्लम इसका एक कैपेसिटर का ही था, इसी के चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा था।
आप इसे बिना आईसी को बिना खोले ही चेक कर सकते हैं कि हमारा आईसी सही है या ख़राब है।